दोस्तों मेरे पास ये पोर्टेबल स्पीकर आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें समस्या क्या है, इसमें आवाज़ रुक रुक के आ रही है। मतलब जैसे ही सॉन्ग प्ले करते हैं, ऐसे ऑन करते हैं तो अटक अटक के किट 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 किट, जैसे मैं भी आपको चला के दिखाऊंगा बिल्कुल लाइव वीडियो। और दोस्तों इसे रिपेयर करके आपके सामने दिखाएंगे क्या दिक्कत आती है, ऐसी समस्या में क्या चेंज करना चाहिए, क्या चेक करना चाहिए, सभी चीज़ डिटेल में। तो देखिए सेट को ऑन करते हैं। यहाँ पर सेट को ऑन किया, आप सुन सकते हो आवाज़। ये देखिए, ये देखिए कुछ इस तरह की समस्या है इसमें। ये देखिए, ये समस्या आप देख पा रहे होंगे, मतलब आवाज़ जो है कट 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 सी का आ रही है। और जिसमें मेमोरी कार्ड है, ये देखिए मैं इसको लगा रहा हूँ। अभी मैं आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाऊंगा। ये मैंने इस मेमोरी कार्ड लगाया तो देखिए सॉन्ग प्ले हो चुका है। देखिए सेकंड बिल्कुल करेक्ट चल रही है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिसमें आवाज़ है वो रुक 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 के आ रही है, मतलब कट कट सी आ रही है, देख सकते हो। तो दोस्तों ओपन करेंगे इसे। सबसे पहले खोलने के लिए इसकी जाली को हटाना होगा हमें। जहाँ भी पेच दिख रहे हो हमें वो सभी स्क्रू इसमें से खोलने होंगे। तो सेट को कर देते हैं ऑफ। अभी देखते हैं सबसे पहले ऐसी समस्या में क्या चेक करना चाहिए। दोस्तों से सभी पेज खोलते हैं। दोस्तों जो भी नए बंदे हो हमारे चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर लो यार, बिल्कुल फ्री है। रेड कलर का नीचे बेल आइकन दिखाई दे रहा होगा सब्सक्राइबर के बराबर में, रेड कलर के। तो उसके बराबर में बेल आइकन, उस पर ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे आपको हर एक वीडियो रोज़ नोटिफिकेशन मिलता रहे नई वीडियो का। तो दोस्तों हम इसे जल्दी से ओपन करते हैं और देखते हैं इस समस्या में आपको क्या चेक करना चाहिए, कैसे ठीक करना चाहिए, क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए, पूरा आपको प्रॉपर डिटेल बताऊंगा। तो दोस्तों बने रहें वीडियो को लास्ट तक। तो देखिए दोस्तों, जब ऐसी समस्या बनती है तो दोस्तों 3 वजह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम बनती है। एक हमारी बैटरी, एक हमारा ऑन ऑफ स्विच और हमारी ऑडियो आईसी। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर बैटरी की समस्या होती है तो दोस्तों सेट बंद करके चालू होता है, लेकिन वो कंडीशन इसमें नहीं फंस रही। मतलब बंद नहीं हो रहा भाई, हमारा जो कार्ड है वो डिजिटल है, उसमें नंबर सही चल रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट चल रहे हैं, तो इसका मतलब हमारी बैटरी ओके है। अगला होता है हमारा स्विच। स्विच अगर भाई स्विच का हम मान सकते हैं कि स्विच में प्रॉब्लम हो सकती है और आईसी में प्रॉब्लम हो सकती है। वो कंफर्म करने के लिए हमें उसे टेस्ट करने पड़ते हैं, कुछ टेस्ट करने होते हैं मल्टीमीटर से। वो कैसे करने हैं अभी आपको वीडियो में बताया जाएगा। तो दोस्तों ये जो वीडियो देख रहे हैं 4K अल्ट्रा HD में है, आप किसी भी क्वालिटी में आप देख सकते हो। 144 पीस है दोस्तों यहाँ पे। दोस्तों 31 मतलब 4K अल्ट्रा HD तक आप इस वीडियो को देख सकते हो फुल जूम करके। और पोर्ट्रेट मोड में इसको वीडियो को देखिए, क्वालिटी आपको एकदम जेन्युइन मिलेगी, क्योंकि हम वीडियो पे काफ़ी पैसा खर्च करके, काफ़ी मेहनत करके आपके लिए वीडियो शूट करते हैं और आप सभी के लिए इतना मेहनत से वीडियो को बनाया जाता है। तो देखिए दोस्तों, सिस्टम को हमने ओपन कर लिया है। सिस्टम को ओपन करने के बाद इसमें यहाँ पे ही मेन कंट्रोलर कार्ड है, जो इसका दोस्तों कार्ड लगा हुआ है ये। तो दोस्तों अब हमें इसमें कैसे चेक करना है, क्या चेक करना है। सबसे पहले ऐसी कंडीशन में जो बैटरी लगी हुई है, इसकी जो वोल्टेज जा रही है मेन बोर्ड पर, हमें ये वोल्टेज चेक करनी होगी कि वोल्टेज बराबर है या नहीं है। देखिए किसी ने पहले भी शायद रिपेयर किया हुआ है, जॉइंट वॉइंट लगा रखे हैं इसमें, कोई बात नहीं। हमें मल्टीमीटर को लेना है, जो मल्टीमीटर होता है। तो मल्टीमीटर को 20 वोल्ट DC पे लगाया हमने, ठीक है। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे प्लस पे प्लस, माइनस पे माइनस, बी प्लस पे बी माइनस पे वोल्टेज लगा देंगे। 4.21 यानी कि बैटरी बिल्कुल फुल चार्ज है, देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे 4.21 यानी कि 4.20 यानी कि 4.2 वोल्ट बिल्कुल करेक्ट आ रही है। देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट आ रही है। अब सेट को ऑन करने के बाद भी इन वोल्टेज को चेक करेंगे कि ये ड्रॉप हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। अगर ये वोल्टेज ड्रॉप हो जाए तो बैटरी की समस्या है। तो यहाँ पर हमने सेट को ऑन कर दिया है, ठीक है। अभी दिखाते हैं आपको सेट को ऑन करके। और देखिए अभी मैं सही से ऑन ऑफ करता हूँ। देखिए सेट ऑन हो चुका है। अब फिर से वोल्टेज चेक करते हैं इन्हीं पिनों पे। देखिए जो बैटरी के से आउटपुट जो जा रही है स्विच पे, वो कम जा रही है, वो बैटरी से पहले दोस्तों पूरी आ रही है। देखिए बैटरी से पहले है, बैटरी के बाद। यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है ऑन ऑफ स्विच, उसमें क्या है दोस्तों 6 लैग हैं। बीच वाली खाली, मतलब खाली तो नहीं है, कह सकते हो पॉइंट है। पहला पॉइंट बैटरी का, दूसरा पॉइंट दोस्तों जो आउटपुट आईसी पे जाएगा। तो जैसे ही दोस्तों आईसी वाले पॉइंट है यहाँ पे, थोड़ा सा आप जूम भी करके देख सकते हो। जैसे निगेटिव पॉइंट से हम प्लस पे चेक कर रहे हैं बैटरी पे, उस पर तो पूरी वोल्टेज आ रही है। लेकिन दोस्तों अगर हम उसी पॉइंट को वहाँ पे स्विच के बाद में चेक कर रहे हैं
तो वोल्टेज कम जा रही है। देखिए स्विच से पहले और स्विच के बाद में जो वोल्टेज देखिए अप डाउन हो रही है, 3, 3.5, 2.5, 3.5, ये देखिए अप डाउन हो रही है। और फॉल्ट आप देख सकते हो बिल्कुल आपके सामने, मतलब आवाज़ एकदम से रुक रुक सी का आ रही है। तो देखिए दोस्तों, इसका मतलब साफ साफ जाहिर होता है जो हमारा जो ऑन ऑफ का स्विच है इसमें कोई प्रॉब्लम है। अभी देखिए चलते चलते सेट पे हम इसको डायरेक्ट करके देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे हमने इसको डायरेक्ट किया आवाज़ हमारी प्रॉपर आने लगी है। ठीक है, तो दोस्तों जैसे हमने डायरेक्ट किया आवाज़ हमारी बिल्कुल प्रॉपर आने लगी है। तो इसका साफ साफ मतलब है कि दोस्तों जो आपका स्विच जो लगा हुआ है वो हमारी वोल्टेज को ड्रॉप कर रहा है। जब इस पर लोड आता है तो स्विच इसके बीच में लगा हुआ है सीरीज़ में, प्लस की सीरीज़ में। भाई आईसी पे जो प्लस वाला पॉइंट जाएगा बैटरी का, वो दोस्तों हमारा स्विच पे जाता है। एक ऑन ऑफ स्विच लगाता है छोटा सा, अगर उसमें हल्का सा भी कार्बन जम जाता है या कोई समस्या बन जाती है तो दोस्तों ऐसी समस्या हमारी क्रिएट होने लगती है, बनने लगती है ऐसी समस्या। तो इस समस्या क्या समाधान है, या तो आप दोस्तों इस स्विच को ही नया लगा दो, लेकिन मैं आपको दोस्तों बता देना चाहता हूँ ये इसका सही सॉल्यूशन नहीं है। अगर आप स्विच को चेंज कर दो, वो क्यों कहोगे सही सॉल्यूशन क्यों नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये स्विच बहुत हल्का होता है और यहाँ पे जो इसके मिली एम्पियर है वो ज़्यादा हैवी होते हैं, 1 एम्पियर तक भी चले जाते हैं। और इसमें दोस्तों इसकी 30 मिली एम्पियर की क्षमता होती है और एक एम्पियर दोस्तों इसमें चला जाता है जब ये हैवी लोड पे फुल पे बजता है। तो दोस्तों आपका स्विच बार बार ख़राब होगा ही होगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको 6 एम्पियर की एक चटकनी आती है, स्विच आता है एक, जो इन्वर्टर वगैरह में लगाया जाता है, कॉमनली यूज़ में जो आता है दोस्तों, उस स्विच को आपको यहाँ पे लगाना होगा। वो कैसे लगाना होगा मैं अभी आपको दोस्तों लगा के दिखाऊंगा, क्योंकि वो उसका एकदम जेन्युइन चीज़ है। वो हमने पहले भी रिपेयर किया था लेकिन वीडियो नहीं बना पाए थे। अब आपके सामने बिल्कुल ये लाइव आ गया, वीडियो हम बना रहे हैं। देखिए आपको करना क्या है, जो स्विच देख रहे हो इसमें दोस्तों 6 लैग हैं टोटल, 2 पहले, 2 बीच में, 2 सबसे ऊपर की तरफ। तो बीच वाली लैग को आपको छोड़ देना है और दोस्तों पहले वाली 2 और सबसे लास्ट वाली 2 पे स्विच को लगा देना है। देखिए यहाँ पे ये जो आप 6 लैग देख रहे हो इन पर, तो मैं पहले दोस्तों बीच वाली पे लगा के देखता हूँ। अगर बीच वाली पे से काम करता है तो ठीक है, क्योंकि अगर हम बीच वाली से पहले वाली पे, यहाँ पे 3 लैग हैं, 1 2 3, नीचे से 1 2 3, 1 और 2 को अगर हम आपस में टच करते हैं तो बिल्कुल क्लियरली चल रहा है। लेकिन उस समय पे देखेंगे कि यहाँ पे 1 और 2 पे लगाने पे हमारा ये जो पॉइंट है बैटरी का, वो सॉरी जो स्विच का जो पॉइंट है उससे काम करता है नहीं करता है। तो 1 और 2 पे हमने देखिए लगाया तो देखिए काम नहीं कर रहा है। 1 और 2 पे सेट ऑन ऑफ नहीं हुआ। एक बार टच करके देखते हैं, ये देखिए नहीं हुआ। आपको कुछ इस तरह की चटकनी लेनी है, स्विच लेना है जैसे मैंने लिया यहाँ पे। तो दोस्तों इससे नहीं हुआ, एक बार हम बैटरी को हटा करके दोबारा कनेक्ट कर लेंगे या बैटरी में एक बार झटका मार के देख लेंगे। ऐसा हो सकता है क्योंकि हम इस पर दोस्तों काम कर रहे हैं तो बैटरी में हल्का सा शॉर्ट हो गया हो तो दोस्तों दिक्कत हो सकती है। तो हम इसमें दोस्तों 4.2 वोल्ट का एक बार झटका दे के देखते हैं। तो 4.2 वोल्ट का मैंने यहाँ पे झटका दे दिया है, देखिए। तो इसको मैं हटा लेता हूँ। वैसे ये काम करने की ज़रूरत नहीं है मैं, लेकिन ये मैं इसलिए बता रहा हूँ किसी वजह से बैटरी अगर डाउन हो गई हो। तो मैं यहाँ पे मीटर से चेक कर पा रहा हूँ, वोल्टेज बिल्कुल सही है। तो दोस्तों हमने जो ये स्विच के जो वायर लगाए, इस ऐसे बटन लगाने पे नहीं चल रहे। अब हमें वही करना होगा दोस्तों, स्विच के जो सबसे पहली और सबसे लास्ट की यानी कि पिन नंबर 1 और 3 पे आपको दोस्तों ये स्विच के तार लगाने हैं, जब भी आपके काम करेंगे। तो हम यहाँ से इनको हटा लेते हैं वायर को, ठीक है, दोनों वायर को हटा लेते हैं। तो बैटरी के तो दोस्तों बीच 1 1 पिन है और 2 2 और 3 3, ये दोस्तों आपने दोस्तों उस पे गए हुए हैं जो आईसी पे। तो 1 1 पे यानी कि बैटरी वाले पॉइंट पे प्लस पे हमने एक सोल्डिंग कर दी, एक स्विच की को किसी भी एक लैग की, ठीक है। और जो 3 3 पिन है, 3 3 जो पिन है एक उस पे लैग पे शॉर्टिंग कर देंगे, मतलब सोल्डरिंग कर देंगे और शॉर्ट कर देंगे आपस में। 3 3 को एक जगह, 1 1 को एक जगह, तो यहाँ पर सोल्डिंग कर देंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे सोल्डिंग करी, स्विच को देखते हैं ऑन करके, देखिए ऑन है, बंद करके चला के देखते हैं। देखिए मैं आपको चला के दिखाऊंगा 1 1 और 2 2 पे
वो सॉरी 1 और 3 पे 2 को टूट खाली है इसकी। ये देखिए जैसे हमने स्विच ऑन किया, मतलब उस स्विच की जगह हमारा ये स्विच काम कर रहा है। तो प्रॉपर देखिए, अब बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल सही आई है, एकदम करेक्ट, बिल्कुल जैसी आनी चाहिए बिल्कुल सही आई है। ठीक है, अब इसका हम दोस्तों इसमें चिप लगा के देखते हैं, जिस चिप से दिक्कत कर रहा था। हम उसी चिप को, उसी साउंड को, सब कुछ उसी को लगा के देखेंगे आपके सामने। ठीक है, तो अभी देखते हैं। हमने ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर लिया है, चिप से तो चल ही रहा है, एक बार ब्लूटूथ से और देख लेते हैं, ब्लूटूथ की आवाज़ फुल करके। तो दोस्तों देखिए सॉन्ग प्ले हो चुका है, स्पीकर चल भी अच्छा रहा है, ये देखिए। तो बहुत अच्छे से दोस्तों ये काम कर रहा है। पहले ये दिक्कत कर रहा था, ये ऑन होने में किट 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 कर रहा था। अभी दोस्तों बराबर आवाज़ आ रही है इसमें, देख सकते हो। ये हमने बंद कर दिया, ये हमने यहाँ पे चला दिया। तो दोस्तों सेट एकदम प्रॉपर काम कर रहा है दोस्तों। इसी तरह से आप भी रिपेयर कर सकते हो। अगर ऐसी समस्या आपके सामने आती है तो दोस्तों आप आसानी से रिपेयर कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस स्विच को कहीं पे एडजस्ट करना होगा। तो स्विच को एडजस्ट करने का सिस्टम अभी दिखाते हैं हम कैसे करना है आपको। अब हमने ये कनेक्शन तो कर लिए हैं। आप हो सके तो दोस्तों जो पुराने वाला स्विच है उसको हटा करके सिर्फ इसी स्विच को रख सकते हो। ठीक है, आपको पुराने वाले स्विच को रिमूव कर देना है परमानेंट के लिए, काफ़ी अच्छा रहेगा। या उसी की जगह छोटे वाला स्विच आता है 3 एम्पियर का, वो भी लगा सकते हो, तो बहुत बढ़िया काम करेगा। तो हम बॉडी में क्या करेंगे दोस्तों, इस तरह की कटिंग बनाएंगे और बॉडी में इसको सेट कर लेंगे यहाँ पर ऊपर की तरफ से। ठीक है, और जो ये यहाँ पे दोस्तों पुराने वाला स्विच है छोटे वाला, उसमें दोस्तों पुरानी और निप्पल लगा के छोड़ देंगे। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमने यहाँ पे लगा लिए और सेट को ऑन करके चला के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों सेट प्रॉपर काम कर रहा है। तो आज के लिए इतना दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो कैसी लगे हमें कमेंट में जरूर बता देना। आपको इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो भी हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें, खुश रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू।